નમસ્કાર હું છું આપ જોઈ રહ્યા છો સીબી ટ્વેન્ટી ફોર ન્યૂઝ નોર્થ ઇસ્ટ દિલ્હીના વેકમ વિસ્તારના જનતા મજૂર કોલોનીમાં આજે સવારે સાત વાગે એક ચાર માળની ઇમારત ધરાશાયી થઈ ગઈ હતી દુર્ઘટના સમયે ઇમારતમાં ઘણા લોકો હાજર હતા જેમાં બાર લોકો કાટમાળ નીચે દટાયા હતા ફાયર ફાઈટર વિભાગના અહેવાલ અનુસાર અત્યાર સુધી છ લોકોને સુરક્ષિત કાટમાળથી બહાર કાઢી લેવામાં આવ્યા છે અને તેમને હોસ્પિટલ ખસેડાયા છે જ્યારે થી છ લોકો હજુ પણ દટાયેલા હોવાની જાણકારી છે રાહત અને બચાવ કામગીરી ઝડપથી ચાલી રહી છે જોકે આ વિસ્તાર અત્યંત ગીચ વસ્તી અને સાંકડી શેરીઓ શેરીઓવાળું છે એટલા માટે રેસ્ક્યુમાં મુશ્કેલી થઈ રહી છે ઘટના સ્થળે ફાયર ફાઈટર્સની સાત ગાડીઓ પહોંચી હતી અને સ્થાનિક પોલીસ તથા રાહત બચાવ ટુકડી સાથે મળીને કાટમાળ હટાવવા પ્રયાસ કરી રહી છે હાલ दुर्घटना नु स्पष्ट कारण जाकु नहीं परंतु एवं कहवाई है कि आ इमरत जर्जरित थी चुकी है जेना आ दुर्घटना सर्जाई थी सुबह सवा सात के आसपास ही खोला है उसमें गले नंबर पाँच वेलकम के इलाके में तीन बिल्डिंग थी ब्लैक में मतलब की फैमिली के कुछ मेंबर्स थे कुछ सेवन को अभी तरस कर लिया है

नहीं नहीं सकते वो सब सो सो रहे रहे हैं हैं बजे के टाइम में ये बेड खिसक ये मेरी तरफ को खिसका मेरी यहाँ खुली तो मैंने क्या मामला हो रहा है मैंने बच्चों को अपने थोड़ा थोड़ा खिसकाया पल्ली तरफ को ये दीवार ऐसे फाड़ के अंदर को आई जैसे तूफान अंदर को आ गया फिर मुझे कुछ दिखाया मैंने बच्चे अंधेरे के अंदर तो कितने लोग तीन साढ़े तीन मंजिल बनी हुई चार मंजिल के करीब उसमें जो चार पाँच जन तो निकल गए उसमें और चार जने अभी फंसे हुए उसके अंदर पता नहीं जिंदा है मर गए कुछ पता नहीं कह नहीं सकते अभी तो अभी वो चालू हुए सब पुलिस वाले विचार गरीब सब लगे हुए वा, हैं मोहल्ले वाले सब लगे हुए हैं हम चार जगह ये जनता मजदूर कॉलोनी के लाई जाती है सुबह करीब सवा सात साढ़े सात की बी सी कोल है इसमें ये गली नंबर पाँच जनता कॉलोनी वेलकम में एक बिल्डिंग गिर गई तीन मंजिला बिल्डिंग थी उसकी दो माले कलेप्स हो गए ये मतलूब नाम के व्यक्ति की बिल्डिंग थी इसमें इस बिल्डिंग सामने वाली बिल्डिंग को भी थोड़ा डैमेज किया है इसमें सात लोगों को अभी तक रेस्क्यू कर लिया है और अभी पुलिस की फायर की सिविल डिफेंस और नागरिक सुरक्षा समिति की टीम लगी हुई थी कुछ मलबा निकाल के ईदगाह की साइड में रखा हुआ है तो और अभी एनडीआरएफ की टीम आ गई है जो सर्च ऑपरेशन अब उन्होंने चला रखा है जल्दी और बाकी जो फंसे उनको रेस्क्यू कर रहे हैं कितने लोग अंदर दबे होने का थ्री या फोर आदमी अभी तब भी हो सकता है सब जो निकाला है उनको कैसी हालत है उनकी अभी ठीक है अभी तक रिपोर्ट के हिसाब से ठीक हालाँ